तो देख सकते हैं कितना तेज बारिश हो रही है बाहर, तो लगता है आज जा ना पाऊंगा। तो देख सकते हैं आप लोग, दिखाते हैं आपको बारिश कितना तेज हो रही है। तो चलो दिखाते हैं आपको बारिश। ये देख सकते हैं गाइस, इतना तेज बारिश हो रही है यार, ये देख सकते हैं। ऊपर बादल भी बहुत, अगर काले बादल होते तो मैं चलते यार, लेकिन बाइक से फुल जाएंगे इतने में, देख सकते हैं। और हवा भी चल रही है।